तो अब हम लोग करीम्स की जान यहाँ की चिकन बिरयानी ट्राई करने वाला है और ये करीम्स चिकन बिरयानी के लिए ही फेमस है। इसका टेस्ट काफी अच्छा होता है। तो ऑर्डर करने के बाद हमारा बिरयानी आ चुका है और इसे हमने निकाल लिया इस प्लेट में। और इस बिरयानी के चावल कितने खिले खिले से आप देख के ही बता सकते हो। तो यार किस किस के मुंह में पानी आया कमेंट करके बताओ, तब तक खा के बताते हैं। तो एक टिपिकल फूड ब्लॉगर होने के नाते हमने भी स्पून में बिरयानी लेने के बाद उसके ऊपर प्याज और हरी चटनी डाल दिया और ये सच में काफी स्वादिष्ट था। लाजवाब, जितना सोचा था उससे भी अच्छा है, मजा आ गया। तो अब तो मैं खुद को रोक नहीं पा रहा हूँ। आप भी टैग करो अपने बिरयानी लवर फ्रेंड को और बिरयानी ट्रीट के लिए उसे यहाँ ले आओ करीम्स में।